ज्यादातर लोग सोचते हैं कि चींटियां आपको अपने मुंह से काटती हैं, लेकिन असल में दर्द उसकी वजह से नहीं होता। तो चींटी कैसे काटती हैं मैं बताता हूं, लेकिन पहले आपने चींटी देखी है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वरना चींटी कट लेगी। पहले चींटी अपने पंजों से आपकी स्किन को पकड़ती है। इस हिस्से में आपको लगभग कुछ महसूस नहीं होता। फिर वो अपने शरीर को मोड़ती है और डंक मारकर जहर छोड़ती है। वो एक ही जगह पर बार बार डंक मार सकती है, इसलिए तेज चुभने जैसा दर्द होता है। जब एक चींटी आपको डंक मारती है तो वो एक चेतावनी वाली गंध छोड़ती है जो दूसरी चींटियों को बुला लेती है। इसी वजह से एक डंक जल्दी ही कई डंकों में